वेलकम बैक गाइस, दिस इज आकाश एंड यू आर वाचिंग माय यूट्यूब चैनल द आकाश ब्लॉग। आज मैं पहले बार मैं अपना यूट्यूब चैनल में KTM 390 को लेके आया हूँ। 390 के ऊपर आज मैं वीडियो बनाने जा रहा हूँ। इसका साउंड के ऊपर विद एग्जॉस्ट, विदाउट एग्जॉस्ट एंड विदाउट डीबी किलर, विद डीबी किलर के ऊपर। तो ये कैसे साउंड प्रोवाइड करता है आपको, मैं ये सुनाऊंगा आपको, और कैसे चेंज करना है घर पे DIY। एग्जॉस्ट बहुत इजी है, इजी वे से मीन्स चेंज हो जाता है। तो चलो देखते हैं आगे। सो गाइस देखिए, ये एग्जॉस्ट स्टॉक में आता है इसका। तो मैं इसका साउंड सुनाऊंगा और इसमें मुझे हेल्प करेगा ये दो बंदा एक्सचेंज करने में, ये खोलने में, सब कुछ करने में, क्योंकि अकेला थोड़ा पॉसिबल नहीं होता है मुझसे। तो चलिए। और ये मैं एग्जॉस्ट लेके आया हूँ, ये 250 KTM 250 का है, विदाउट मफलर भी बोलते हैं इसे, डीबी किलर भी बोलते हैं। तो ये विदाउट डीबी किलर का है। तो ये लगाने के बाद देखते हैं जो साउंड कैसा प्रोवाइड कर सकता है। सो गाइस ये देखिए, ये स्टॉक एग्जॉस्ट है और मैं ये लगाने जा रहा हूँ जो जिसमें डीबी किलर नहीं है। आप अगर खुद से भी रिमूव करना चाहते हैं डीबी किलर तो बहुत इजी है। वेल्डर के पास बस जाना है और उससे बोल देना है और वो खुद से निकलवा देगा, जो उसका आइडिया आता है। चलिए, इसे अभी हम लोग खोलने में जो मीन्स परेशानी आता है या नहीं आता है देखा जाएगा। मैं आपको वीडियो में दिखाते जा रहा हूँ। सो गाइस मैं आपको सुनाऊंगा ये स्टॉक एग्जॉस्ट का साउंड कैसा है फिलहाल, तभी जाके आप जज कर सकेंगे स्टॉक एग्जॉस्ट और वो एग्जॉस्ट का। तो ये स्टॉक एग्जॉस्ट का साउंड था। अभी मैं इसे चेंज करूंगा। तो इससे पहले जब मैं खोलूंगा विदाउट एग्जॉस्ट, देखिएगा आप क्या मस्त साउंड मारेगा बेस के साथ। आपको फील होगा शायद सुपर बाइक, मिनी सुपर बाइक की तरह। फिर मैं जब उसे डालूंगा तो मैं आपको फिर से साउंड सुनाऊंगा। चलिए शुरू करते हैं। सो गाइस देखिए, ये पूरा मीन्स टूल किट है जो कि टपेरा की तरफ से है। बेस्ट ब्रांड का है ये टूल किट। और ये मैंने नट ट्राई किया था खोलने का, स्लिप हो गया था। पर यहाँ पे बॉक्स का सेट देख लीजिए, पूरा ब्रांड न्यू है। इसका प्राइस करीबन आया मुझे 2050 रुपीज़। देखते हैं ये टूल से खोलने का कोशिश करते हैं। ये 12 नंबर चाहिए आपको खोलने के लिए। तो A12 इसे एंटी क्लॉकवाइज खोलना है। गलती से अगर आप क्लॉकवाइज खोलेंगे तो नट स्लिप होने का चांसेस बहुत ज़्यादा होता है। मैं एक बार गलती कर चुका हूँ ये, इसलिए बॉक्स से खोल रहा हूँ। यहाँ पे ये बहुत इजीली खुल जाता है। तो गाइस ये टपेरा का मैं एलन की सेट खरीदा हूँ। तो मैं इसे खरीदा अमेज़ोन से, मुझे गिरा था ये 500 रुपीज़। मैं इसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा। क्योंकि ये टपेरा का, आप कुछ भी टूल्स खरीदेंगे तो वो टपेरा ब्रांड का ही खरीदेगा, मैं रिकमेंड करता हूँ, क्योंकि बहुत ही बढ़िया होता है इसका क्वालिटी, बिल्ड क्वालिटी। नट स्लिप होने का चांसेस बहुत कम ही रहता है। दूसरे ब्रांड का क्या होता है, आपका नट स्लिप होने का चांसेस बढ़ जाता है। एग्जॉस्ट भी थोड़ा सा हीट हो चुका है, लिफ्ट किए थे हम लोग इसलिए। ये क्या बढ़िया है। KTM का एग्जॉस्ट खोलना बहुत ही ईजी है। एक एलन की चाहिए और एक 12 नंबर का कोई भी रिंग या फिर बॉक्स। तो चलिए अभी आपको सुनाते हैं हम विदाउट एग्जॉस्ट का साउंड। ये विदाउट एग्जॉस्ट का साउंड है। तो मुझे तो मिनी सुपर बाइक जैसे ही साउंड मुझे फील हो रहा है। आप कमेंट करिएगा आपको कैसा फील हुआ ये साउंड, तो प्लीज़ कमेंट करिएगा। चलिए अभी हम लोग विदाउट डीबी किलर यहाँ पे इंस्टॉल करते हैं। और ये विदाउट डीबी किलर ये एग्जॉस्ट हो गया आपका KTM 250 का है। इजीली लग जाता है KTM का KTM में। तो ये एक बढ़िया पार्ट है KTM का। सो राहुल ना थोड़ा हेल्प करेंगे
क्योंकि मेरे से तो हुआ नहीं भाई। चलिए अब राहुल नाथ देखिए अपना कला कला मैकेनिक का कला दिखा रहा है ये। जगह में क्यों नहीं बैठ रहा? देखा वो ऐसे ही है, वो वाला तो बैठ गया। ये ऐसे ही है, हम जो बैठ फिट गया, किया बैठ ये ऐसे ही तो हम भी फिट किया था। अभी उसमें डाल बैठ गया। एक वाशर वो बीच वाला नहीं बैठा रे। बैठ गया, वो बैठ गया। बीच का वाशर डाल और नट टाइट कर, सब जगह में आ गया। अगर को ये वो करने का बहुत दिल करता है, मालूम है, ये घुमाने को का। पकड़ना पड़ेगा। इसका अभी बॉक्स चलाने का बहुत दिल करता है। हम समझ गए ना ब्रो। हाँ हमको चाहिए ये चाहिए अब इसका। इसको खजाना मिल गया इस तरह का। बॉक्स का मजा ले रहे हैं। मेरे पास था 12 नंबर। सो गाइस मैं आपको साउंड सुनाता हूँ। ये है विदाउट डीबी किलर, एकदम फ्री फ्लो एग्जॉस्ट। चलिए सुन लिया साउंड विदाउट डीबी किलर का और आपका नॉर्मल वाला एग्जॉस्ट का। तो आप प्लीज़ कमेंट करिएगा, आपका कमेंट बहुत वैल्यूएबल है मेरे लिए। तो चलिए अभी देखते हैं थोड़ा रनिंग करके इसको, बाइक को चला के कैसा फील करता है साउंड। तो गाइस आज के लिए बस इतना ही। चलिए मिलते हैं अब नेक्स्ट ब्लॉग में। आप प्लीज़ कमेंट करिएगा, बाइक का रिलेटेड कुछ भी वीडियो आपको अपडेट चाहिए, कुछ भी बाइक का बारे में जानना हो या कुछ भी न्यू वीडियो, प्लीज़ सजेस्ट करिएगा आपको कौन सा टाइप का वीडियो चाहिए। तो चलिए स्टे सेफ और कोविड में ना निकले बाहर ज़्यादातर, जरूरत ना हो तो। चलिए मिलते हैं आप अगले